गलती करिए, ऐसे फालतू रोड छाप इलेक्ट्रिशियन वालों को बुलाइए। अपने जान को धोखा था अगर इनके ऊपर भरोसा रखती थी तो। ये देखो, हम पूरे वायर ही चेंज कर दे रहे। ऐसे कमीने लोगों को बुला के पूरा सत्यानाश कर दिया अपने घर का। मैंने तो गलती की भाई, आप लोग गलती मत करना कभी। पूरा उनका सर्टिफिकेट, उनका कहाँ कहाँ काम करे, उनकी सब इंफॉर्मेशन लिए बगैर उनको अपना घर नहीं देना। इन कमीनों को अपना घर दिया रहने के लिए, खाना पीना दिया, ऊपर से इतने पैसे लेके भागे। और सबसे पहले तो सबसे बड़ी बात मैं बता रही हूँ, अपने लोकल के लोगों को ही बुलाना। बाहर के लोगों को कभी भी गलती से नहीं बुलाना, वो लोग भाग जाते। उनकी नियत, उनकी सोच, उनकी दलिंदरी बहुत क्रिमिनल माइंडेड रहती। इसलिए बोल रहा हूँ, मैं गलती की, आप लोग गलती से भी गलती मत करना। 4 पैसे भले जाने दो ज़्यादा, मगर ऐसे पूरा अपना काम सत्यानाश करके। ये देखो, पूरा पीओपी तोड़ना पड़ रहा मुझे किचन का, आप देख सकते। पूरा किचन का पीओपी तोड़ के फिर से पूरे नए वायर खींच के हम लोग पूरा नया काम कर रहे हैं। सब वायर ही ये देखो यहाँ पड़े हुए, हम लोग फिर सब वायर ही चेंज कर रहे हैं। ये पूरा सामान लेके आए, पूरा सामान हम लोग चेंज करेंगे। बहुत खर्चा करा के गए कमीने वो लोग हमारे को। भुगतते उनको तो भगवान उनके किए की सजा देता, पर फिलहाल हमारा तो नुकसान हुआ ना। सब सत्यानाश करके गए। वो पुणे से कोई सुहास शंकर तावदर बोल के है, उनको हम यहाँ का घर दिए, बहुत पैसे लिया। ये देखो, एसी का वायर ही नहीं दिया, कौन सा दिया देखो। वो हवले को ये भी नहीं मालूम 2 टन यूनिट के लिए कौन सा वायर लगता, कौन सा देके गया। देखो, हम लोग फिर से चेंज कर रहे। यहाँ पे इन्वर्टर का उन्होंने हमारे को कनेक्शन दिया था, इन्वर्टर का कनेक्शन खाली चिपका के गया डब्बा, उसको आउटगोइंग पूरा कनेक्शन दिया ही नहीं। फिर वो डब्बा खोल के हम लोग नया डब्बा लेके आए। सब डबल काम हो रहे, देखो आप। फिर से तोड़ फोड़ करके हम पूरा नया काम करा दे रहे। बहुत नुकसान कर दिए, बहुत नुकसान कर दिए वो लोग हमारा। भुगतते वो लोग तो भुगतते। देखो, सब नए वायर लेके आए हम लोग। आप गलती से भी ऐसी कभी गलती मत करना। देखो, ये नया कंसील का डब्बा लेके आए हम लोग। ये पुराना वाला है, पुराना वाला इतना सा छोटा लाके लगा दिया था। ये कमीना पूरा आउटडेटेड रूफ वायर ला के दिया, उसका नंबर भी है देखो उसमें। ऐसे गंदे काम करके चले जाते। उनको खाली पैसों से मतलब रहता, उनको किसी के जान से मतलब नहीं है, माँ बहन नहीं है। क्या करते, खाली पैसा कमाते, गंदगी में पैसा पड़े सो भी मुंह से उठा के लेके जाने वाले लोग मिले मेरे को। हो गया, अब उसके लिए रोने से कुछ फायदा नहीं है। भगवान बड़ा है, बचा लिया। यहाँ शिफ्ट होने से पहले कुछ ब्लास्ट वगैरह हो जाता था तो पूरा जिंदगी भर की कमाई मेरे घर में लगाए सो भी चली जाती थी। थोड़े में बच गए बोलना, सुकून मानना।